गुड डे एवरीवन, वेलकम बैक टू द सेलर मुबशिर चैनल। हम लोग हेडिंग कर रहे चाइना फॉर लोडिंग और हम लोग का डी ब्लास्टिंग भी चालू है बाला सेक्शन। अगर आप लोग ने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैंने डाला है, आप लोग देख सकते हो शॉर्ट वीडियोस में। वेदर भी रफ है, अराउंड विंड स्पीड इज़ अराउंड 40 नॉट्स और आप लोग देख सकते हो हाई वेव्स इस एनियोमीटर विंड स्पीड बता रहा है। और एक छोटा सा व्यू, छोटा सा नज़ारा कि रफ व्यू कैसा होता है। थैंक यू।